जब डीन जोन्स की एक छोटी सी गलती की वजह से हुआ कर्टली एम्ब्रोस गुस्सा और फिर उस गलती की सजा पूरी ऑस्ट्रेलियाई टीम को मिली। ये बात है 1993 की। डीन जोन्स ने पिच पर आते ही कर्टली एम्ब्रोस से रिस्ट बैंड उतारने को कहा। पहले तो कर्टली एम्ब्रोस नहीं माना, मगर अंपायर के बार बार कहने पर कर्टली एम्ब्रोस को रिस्ट बैंड उतारना पड़ा। एम्ब्रोस ने अपना सारा गुस्सा ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों पर निकाला और ऐसी खतरनाक गेंदबाजी की जिसका जवाब ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों के पास नहीं था, और न सिर्फ अपनी टीम की जीत में अहम किरदार अदा किया बल्कि 5 विकेट्स भी हासिल की।